एवरीवन, वेलकम यू ऑन RH हेल्थकेयर सिमुलेशन सेंटर। आज बात करते हैं नॉर्मल ब्रीथ साउंड और एबनॉर्मल ब्रीथ साउंड का। नॉर्मल ब्रीथ साउंड जो है वो 3 टाइप्स के होते हैं। सबसे पहला होता है हमारा वेसिक्यूलर, सेकंड होता है हमारा ब्रोंकियल और थर्ड होता है हमारा ब्रोंकोवेसिक्यूलर। ये होते हैं हमारे नॉर्मल साउंड्स। एबनॉर्मल साउंड्स होते हैं हमारे स्ट्राइडर, wheezes, crackles, friction, rub, and last one is bronchi. So these are the sounds of the breath. Thank you.